अस्सलामुअलैकुम। अगर आपके मुंह की लुआब झिल्ली खुश्क हो चुकी है और हर वक्त मुंह में ड्राइनेस रहती है और आपको आपका गला बिल्कुल खुश्क हो जाता है, अगर सोए हुए या दिन में भी मुंह में खुश्की से महसूस होती है, लुआब नहीं बनता और ड्राइनेस की वजह से आपको खुश्क खांसी भी आती है, तो एक होम्योपैथिक मेडिसिन आप अपने घर पे ला के रख लें, ब्रायोनिया 30। इसको दिन में पाँच पाँच ड्रॉप्स जो हैं वो एक घूंट पानी में सुबह, दोपहर, शाम और रात खाली पेट लें और इसको मुसलसल हफ्ता 10 दिन इस्तेमाल करें और आप शानदार रिजल्ट्स देखेंगे। अगर आपको इसके साथ कोई भी ड्राइनेस होगी, कॉन्स्टिपेशन की या मुंह की ड्राइनेस या खुश्क खांसी, तो वो सब ठीक हो जाएगा। जज़ाकल्लाह खैर।